व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आपकी खिदमत में एक और वीडियो लेके हाजिर हुए हैं। आज आपके साथ हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है पल्मानोल। पल्मानोल सिरप ये काफ सिरप होता है जो बहुत ज़्यादा बलगमी खांसी या बहुत ज़्यादा खांसी जो मुसलसल काफ़ी दिनों से आ रही हो, जो रुकने का नाम ना ले रही हो, तो उसमें ये इस्तेमाल हम कर सकते हैं। पल्मानोल सिरप, इसको जो लेने का तरीकाकार है, ये आप 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। इसके जो इफेक्ट हैं वो ज़रा से हैं, वो ये हैं कि इसकी वजह से थोड़ी गदूदगी या नींद आ सकती है। उसके अलावा ये खांसी में बहुत ही ज़्यादा मुफीद सिरप है।